जोर से सांस लो मुंह बंद करके। और ये निकाल नहीं पाता ना, थूक नहीं पाता ना, इसीलिए। बड़े लोग रहते हैं ना तो निकाल देते हैं, ये बच्चा है ना इसीलिए थोड़ा टाइम लग रहा है। इतना बड़े को होता तो तुरंत कम हो जाता। जोर से सांस लो बाबू, ऐसे खींच के लो। सही तो खोलना नहीं ऐसे है ऐसे। गले में आए तो थूक दिया कर। नहीं नहीं बोलती हूँ डॉक्टर के पास, बच्चे जैसे